हे गाइस, वेलकम टू 3 APP सीक्रेट राइडर्स। आज हम अनबॉक्स कर रहे हैं एप्पल वॉच सीरीज 5 GPS विद सेलुलर 44mm ब्लैक स्ट्रिप्स। और ये है एप्पल वॉच सीरीज 5 का बॉक्स। आप चाहे तो पॉज करके स्पेसिफिकेशंस रीड कर सकते हैं। इधर भी कुछ भी नहीं है और इधर भी कुछ भी नहीं है। और अभी हम अनबॉक्स करने वाले हैं। और इन एप्पल सीरीज 5 में इतना सारे डिज़ाइन थे। और बॉक्स में एक बॉक्स आता वॉच का और एक स्ट्रिप्स का बॉक्स। पहले हम वॉच को अनबॉक्स करते हैं। ये आता है और ये आप चाहे तो पॉज करके स्पेसिफिकेशंस रीड कर सकते हैं। और इन सब में ये भी आता। और ये है वॉच, मेन वॉच। ये इसे पैकेजिंग में आता, स्क्रैच नहीं होने चाहिए इसलिए। और ये है एप्पल सीरीज 5 GPS विद सेलुलर। और अभी ये शट डाउन है। अभी मैं इसे पावर ऑन कर रहा हूँ। एक्चुअली इसे चार्जिंग नहीं है इसलिए। और ये है इसका चार्जर, मैग्नेटिक चार्जर। ये है इसका मैग्नेटिक चार्जर। ये भी नॉर्मल पोर्ट से ही कनेक्ट होता है। और ये है, हम इसे चाहे तो बाई कर सकते हैं वरना नहीं, एडाप्टर। और मैं अभी वॉच के बारे में बात करता हूँ। ये बैक में सेंसर लगे हैं और ये अभी चार्जिंग नहीं हुआ है। और एक बॉक्स में ये सब बैंड आता है इसमें। अब चाहे तो इसे पॉज करके पढ़ सकते हो। और ये हैं स्पेसिफिकेशंस, पॉज करके रीड कर सकते हो। और ये सब बैंड है। 1 2 3। और ये 2 बैंड क्यों देते हैं, मतलब एक छोटा रहता है और एक बड़ा। छोटे बच्चे छोटे पहन सकते हैं और बड़े बड़े।
और ये स्लाइड होता सीधा, ये इधर स्ट्रक हो रहा तो अपोजिट साइड। अभी ये स्लाइड हुआ और अभी ये स्लाइड कर रहा हूँ। ओ मैंने गलत बटन दबा दिया था, इसीलिए वो आवाज स्टार्ट नहीं हो रहा था। अभी ये स्टार्ट हो रहा है और स्टार्ट होते ही मैं सब सेटिंग्स और सब फीचर्स डाल के आपको दिखा देता हूँ। और इन सब में इतना ही मिला है। पूरा का पूरा बॉक्स में इतना ही मिला है। और हम नेक्स्ट वीडियो में फीचर्स बताएंगे पार्ट 2 में। थैंक यू फॉर वाचिंग। सब्सक्राइब करो और लाइक करो।